यदि आपके घर में टंकी का पानी है वो धीरे आता है तो आप वो टंकी के पास है वो प्रेशर पंप लगवा सकते हैं। तो हमने यहाँ पर वो आधा HP का वो प्रेशर पंप लगाया है। इसकी प्राइस ज़्यादा नहीं है। इसे लगाने के बाद आपके जो नल है टंकी के उसमें मोटर की तरह प्रेशर आएगा, नलों की स्पीड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो धीरे पानी आता था उस समस्या का समाधान हो जाएगा। इसके बारे में मैं फुल वीडियो बनाने वाला हूं चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसे हमने किस प्रकार इंस्टॉल किया है, कितनी प्राइस है इसकी और किस प्रकार ये काम करता है, इसकी पूरी जानकारी के लिए आप अभी चैनल सब्सक्राइब करें।